والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. جزاك الله ما شاء الله. یہ یونائٹڈ کلب کے سلمان اکبر اور مبشر منشا یہ اوپنر آئے ہیں یونائٹڈ کلب کی طرف سے. اب دیکھتے ہیں یہ کتنا سکور کرتے ہیں. اور سلمان کے جو رنر ہیں ان کو ذرا پاؤں میں مسئلہ ہے. ان کے رنر جو آئے ہیں وہ ناظم ہیں. یہ دیکھیں پریکٹس کر رہے ہیں ابھی. ناظم اس کے رنر کھڑے ہوئے ہیں اور یہ سلمان ویٹنگ کر رہے ہیں اپنی. اور یہ پہلی گیند سٹارٹ ہوئی پہلے اوور کی اور یہ گیند بیٹ ہو گئی. یہ دوسری گیند اوور کی اور یہ وائٹ بال قرار دی جا رہی ہے امپائر کی طرف سے. ہاں جی ہاں جی میں اتھے گراؤنڈ چ کرکٹ کھیل رہا ہوں آیا میں. اور یہ اوور کی تیسری گیند اور یہ شاٹ لگائی انہوں نے اور یہ سنگل ہوئی. اوور کی چار گیندیں گزر چکی ہیں. یہ فیصل مشورہ دینے آئے تھے کہ آپ نے فل ٹاس نہیں گیند کرنی. اور یہ گیند کرواتے اوور کی پانچویں گیند اور یہ بھی مس ہوگی اور بلے کو چھوتی ہوئی وکٹ کیپر کے پاس. یہ اوور کی پانچویں گیند. یہ سلمان نے سکس لگا دیا اس گیند پر. یہ لاسٹ گیند کرواتے ہیں اوور کی اور یہ سنگل ہو چکی ہے. ابھی ڈبل کے لیے بھاگ رہے ہیں اور یہ تین کے بھی چانس بن چکے ہیں مگر یہ اوور کی لاسٹ گیند. اور یہ ایک دفعہ پھر سلمان اکبر نے سکسر لگا دیا ہے. اس اوور میں انہوں نے دو چھکے لگائے ہیں. یہ اب فیصل اوور کرانے آئے ہیں. سیکنڈ اوور فیصل کروانے آئے ہیں. اب دیکھتے ہیں یہ ہمارے گاؤں کے مایا ناز بالر ہیں. بہت اچھی بالنگ کرواتے ہیں اور کبھی کبھی انہیں پانچ اووروں کا یہ میچ ہے. اور یہ دوسرا اوور جو فیصل کروانے لگے ہیں. ابھی فیلڈنگ سیٹ کر رہے تھے. اور یہ فیصل کے ہاتھوں کو گیند چھوتی ہوئی گزر گئی اور یہ بیسٹ مین سنگل لے لیا. بھائی اتنے گراؤنڈ چ میچ ہو رہا ہے ویڈیو بنا رہے ہیں کیمرہ مین کی ذمہ داریاں نے. نہ بھائی
ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤਾਂ ਸਿਆਪਾ ਪਿਆ ਓਕੇ ਲਓ ਚਲੋ ਉਹ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਾਂਗਾ ਉਹ ਜੇ ਦੂਸਰੀ ਗੇਂਦ ਬੀਟ ਕਰ ਦੀ ਇਹ ਓਵਰ ਕੀ ਚੌਥੀ ਗੇਂਦ ਕਰਵਾਉਣੇ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਫੈਸਲ ਫੇਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਲਮਾਨ ਔਰ ਯੇ ਉਹਨੇ ਕੋ ਛੱਕਾ ਲਗਾ ਦਿਆ ਹੈ ਪੈਰ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਛੱਕੇ ਕਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਤੇ ਹੋਏ ਫੈਸਲ ਆਪਣੀ ਅਗਲੀ ਗੇਂਦ ਕੇ ਲੀਏ ਤਿਆਰ ਹੋਤੇ ਹੋਏ ਔਰ ਯੇ ਸਲਮਾਨ ਫੇਸ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਤਿਆਰ ਔਰ ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਸਿਕਸਰ ਲਗਾ ਦਿਆ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਓਵਰ ਮੇ ਦੋ ਸਿਕਸਰ ਲੱਗ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਦਫਾ ਫਿਰ ਸਲਮਾਨ ਔਰ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸ਼ਾਟ ਲਗਾ ਦੀ ਔਰ ਇਹ ਚਾਰ ਰਨ ਔਰ ਇਹ ਅੰਪਾਇਰ ਪਾਵਰ ਪਲੇ ਲੈ ਲਿਆ ਅੰਪਾਇਰ ਪਾਵਰ ਪਲੇ ਕਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਤੇ ਹੋਏ ਇਹ ਫਰੈਂਡ ਕਲੱਬ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ ਆਪਣਾ ਤੀਸਰਾ ਓਵਰ ਕਰਵਾਤੇ ਹੋਏ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਔਰ ਮੁਬਸ਼ਰ ਫੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਉਨਕੇ ਪਾਓਂ ਕੋ ਲਗਤੇ ਹੀ ਗੇਂਦ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਜਾਨਬ ਚਲੀ ਗਈ ਔਰ ਇਹ ਉਹਨੇ ਆਸਾਨੀ ਸੇ ਡਬਲ ਬਣਾ ਲਿਆ ਔਰ ਇਹ ਗੇਂਦ ਮਿਸ ਹੋ ਗਈ ਯੇ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ ਅਬੇ ਅਭੀ ਉਭਰਤੇ ਹੋਏ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਔਰ ਇਹ ਬੋਲ ਕਰ ਦਿਆ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ ਨੇ ਮੁਬਸ਼ਰ ਕੋ ਬੋਲ ਕਰ ਦਿਆ ਔਰ ਇਹ ਉਨਕੀ ਟੀਮ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਦਾਦ ਦੇਤੇ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਖਿਲਾੜੀ ਕੋ ਇਹ ਨੈਕਸਟ ਬੈਸਟ ਮੈਨ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਆਊਟ ਹੋਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਨੈਕਸਟ ਬੈਸਟ ਮੈਨ ਉਸਾਮਾ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਇਹ ਅੱਛੇ ਪਲੇਅਰ ਹੈ ਮਗਰ ਪਿਛਲੇ ਸੀਜ਼ਨ ਮੇਂ ਤੋ ਉਨਕੀ ਬਦਕਿਸਮਤ ਹੀ ਥੀ ਇਨਸੇ ਵੋ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਕੀ ਜਿਸ ਕੀ ਉਮੀਦ ਥੀ ਵੋ ਨਹੀਂ ਮੀਟ ਕਰ ਪਾ ਰਹੇ ਥੇ ਔਰ ਇਹ ਆਪਣੀ ਅਗਲੀ ਗੇਂਦ ਕਰਵਾਤੇ ਹੋਏ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ ਔਰ ਇਹ ਵਾਈਟ ਬਾਲ ਕਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਅੰਪਾਇਰ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਇਹ ਅਗਲੀ ਗੇਂਦ ਔਰ ਸਾਹਮਣੇ ਸ਼ਾਟ ਲਗਾਈ ਇਹ ਸਿੰਗਲ ਹੀ ਬਣੇਗੀ ਲਗਤਾ ਤੋ ਐਸੇ ਹੀ ਆ ਇਹ ਸਿੰਗਲ ਹੀ ਬਣੇ ਔਰ ਅੰਪਾਇਰ ਕੀ ਜਾਨਬ ਸੇ ਵਾਈਟ ਬਾਲ ਕਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਔਰ ਇਹ ਸਲਮਾਨ ਨੇ ਸ਼ਾਟ ਲਗਾਈ ਔਰ ਇਹ ਫੀਲਡਿੰਗ ਮਿਸ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਈਜ਼ੀਲੀ ਆਪਣੇ ਦੋ ਰਨ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਲੀਏ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਆਪਣੀ ਲਾਸਟ ਗੇਂਦ ਕਰਵਾਤੇ ਹੋਏ ਸ਼ਿਰਾਜ਼ ਔਰ ਸਲਮਾਨ ਕੋ ਯਾਰ ਕਰ ਕੀਆ ਔਰ ਇਹ ਕੀਪਰ ਬਾਗ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਗੇਂਦ ਪਕੜ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਓਵਰ ਆਪਣਾ ਤੀਸਰਾ ਕੰਪਲੀਟ ਇਹ ਫੈਸਲ ਆਪਣਾ ਦੂਸਰਾ ਓਵਰ ਕਰਵਾਤੇ ਹੋਏ ਤਿੰਨ ਓਵਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਪੰਜ ਓਵਰੋਂ ਕਾ ਮੈਚ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਪਲੇਅਰ ਦੋ ਓਵਰ ਕਰਵਾ ਸਕਤਾ ਹੈ ਔਰ ਬਾਕੀ ਪਲੇਅਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਇਹ ਦਾਇਰੇ ਕੇ ਓਵਰ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਆਪਣੀ ਤੀਸਰੇ ਓਵਰ ਕੀ ਪਹਿਲੀ ਗੇਂਦ ਚੌਥੇ ਓਵਰ ਕੀ ਪਹਿਲੀ ਗੇਂਦ ਕਰਵਾਤੇ ਹੋਏ ਔਰ ਸਲਮਾਨ ਔਰ ਇਹ ਸਲਮਾਨ ਆਊਟ ਔਰ ਇਹ ਅੰਪਾਇਰ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਨੋ ਬਾਲ ਕਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਇਹ ਸਲਮਾਨ ਅਕਬਰ ਕੋ ਲੱਕੀ ਚਾਂਸ ਮਿਲ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਅੰਪਾਇਰ ਸੇ ਬਾਤਚੀਤ ਕਰਤੇ ਹੋਏ ਉਹ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਦਾਇਰੇ ਗਰਾਊਂਡ ਕੇ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਥਾ ਜਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਉਹ ਇਹ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਅੰਪਾਇਰ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੈ ਸ਼ਾਇਕਿਨ ਸੇ ਔਰ ਇਹ ਆਪਣਾ ਡਿਸੀਜਨ ਵਾਪਸ ਲੇਤੇ ਹੋਏ ਔਰ ਇਹ ਸਲਮਾਨ ਕੋ ਆਊਟ ਕਰਾਰ ਦੇ ਦਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹ 42 ਜੋ ਸਕੋਰ ਇਹ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਕਲੱਬ ਕਾ ਔਰ ਫੈਸਲ ਆਪਣੀ ਨੈਕਸਟ ਗੇਮ ਕੇ ਲੀਏ ਤਿਆਰ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਕਪਤਾਨ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਕਲੱਬ ਕੇ ਹਾਸ਼ਮ ਵੋ ਫੀਲਡਿੰਗ ਸੈੱਟ ਕਰਤੇ ਹੋਏ ਔਰ ਇਹ ਆਪਣੀ ਗੇਂਦ ਅਗਲੀ ਗੇਂਦ ਕੇ ਲੀਏ ਉਹਨੇ ਹਲਕੇ ਬਾਜ਼ਨੋਂ ਸੇ ਖੇਲਾ ਔਰ ਇਹ ਇੱਕ ਹੀ ਬਣੀ ਔਰ ਇਹ ਆਪਣੀ ਅਗਲੀ ਗੇਂਦ ਔਰ ਇਹ ਉਸਾਮਾ ਕੇ ਪਾਉਂ ਪੇ ਲੱਗੀ ਇਹ ਅਗਲੀ ਗੇਂਦ ਕਰਵਾਤੇ ਹੋਏ ਔਰ ਇਹ ਉਸਾਮਾ ਨੇ ਮਿਸ ਕਰ ਦੀ ਹੈ
ये उसामा पिछले सीजन के कुछ इस तरह खेल रहे हैं, अच्छे बैट्समैन होते थे मगर इस सीज़न में और पिछले सीज़न में ये कोई अच्छी कारकर्दगी नहीं दिखा पा रहे। और अगली गेंद फिर उन्होंने बीट कर दी और फैसल को दाद देनी पड़ेगी। अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं फैसल और ये शाइकिंग क्लैपिंग करते हुए। अभी पहला मैच है तो इतने शाइकिंग ज़्यादा नहीं है, ये एक दो मैच के बाद ये तादाद बढ़ती जाएगी और ये एक ही बनेगी लगता तो ऐसे ही है ये। और उसामा इशारा करते हैं दूसरे रन के लिए। लास्ट ओवर, आखिरी ओवर जो शरून सलीम करवा रहे हैं, ये चैंपियन क्लब और फ्रेंड क्लब की मेंबर हैं, ये एक ही है नाम, इस दफ़ा उन्होंने अपने दो नाम के साथ रजिस्टर किया। और ये पहली बॉल कर उस पर छक्का लगा दिया और ये दूसरी शरून सलीम अपनी गेंद करवाते हुए और ये एज लगा और आउट आउट, और अंपायर ने भी इनको आउट करार दे दिया। सामा को अगले बैट्समैन नाजम आ रहे हैं, ये भी अच्छे बॉलर हैं और बैट्समैन भी अच्छी कर लेते हैं बैट्समैन पर। पिछली दफ़ा इन्होंने बॉलिंग में बहुत पिटाई बर्दाश्त की थी। और ये काप जफर अपने प्लेयर से बातचीत करते हुए अपनी तीसरी गेंद करवाते हुए रनअप स्टार्ट किया और ये नाजम ने ऊपर की तरफ खेल दी और ये आकब ने विकेट कीपर हैं जो उन्होंने कैच थाम लिया। इसके साथ ही उनका सफ़र तमाम हुआ और ये जा रहे हैं पवेलियन की जानब। मोइन बैटिंग के लिए आ रहे हैं, ये हमारे गांव के आज जो टॉप के बॉलर हैं उनमें से एक हैं। और ये अकाब जफर गेंद फेस करते हुए और उन्होंने गेंद मिस कर दी और ये अकाब जफर आउट हो चुके हैं। शरून ने इस ओवर में दो विकेट ले ली हैं, ये न्यू बॉलर हैं। अभी आखिर में अनवर प्रसाद यादव लालव आ रहे हैं, ये भी बहुत अच्छे बॉलर हैं। इस टीम की खासियत ये है कि इनमें अच्छे बॉलर हैं मगर बैटिंग जो है ना वो इतनी ज़्यादा नहीं है इनकी। ये अपनी नेक्स्ट गेंद करवाते हुए और अनवर अली ये बीट कर दी उन्होंने गेंद और इसके साथ ही ओवर ख़त्म हुआ। और 50 जो इन्होंने पूरा स्कोर किया है और 51 का टारगेट जो फ्रेंड क्लब के लिए है, ये फ्रंट क्लब की जो चैंपियन क्लब भी है उनकी टीम बैटिंग करने आ रही हैं। एक तरफ शराज हैं और दूसरी तरफ और ये अकाब जफर जो इनके कैप्टन हैं, उनका कज़न है मोइन वो ओवर करवा रहा है और ये पहली गेंद अपनी करवाते हुए और ये पहली बॉल पर उन्होंने ऊंचा खेल दिया और ये 6 रन और ये अपनी दूसरी गेंद के लिए तैयार और ये पांव पे लगी और ये तीसरी गेंद ओवर की और ये सिंगल बनते हैं। ओ ये ओवर थ्रो का रन मिल सकता था अगर ये थ्रो मारते और ये अपनी ओवर की चौथी गेंद करवाते हुए और ये शान को पाँव पे लगी। ये 5वीं गेंद करवाते हुए और ये अंपायर की जानब से वाइड का इशारा और ये भी गेंद और ये आउट हो चुके हैं अंपायर की जानब, विकेटों को छू कर गई थी। ये जीशान हैं उर्फ शानी जो आउट हो चुके हैं। मोइन अच्छी बॉलिंग करवा रहे हैं, पहली पर छक्का लगने के बाद उन्होंने अच्छा कमबैक किया। ये आकब मैर नेक्स्ट बैट्समैन आए हैं और लास्ट गेंद करवाने लगे हैं अपनी।
ये बॉलर ने लास्ट गेंद करवाई और ये अंपायर की जानिब से वाइड का इशारा, ये लास्ट गेंद करवा रहे हैं और ये बीट हो चुकी है और 7-2-8 रन इस ओवर में आए हैं। ये अपना ये और यूनाइटेड क्लब की तरफ से दूसरा ओवर करवाने के लिए अनवर आए हैं और इन्हें कहा जाता है अनवर लाल प्रसाद यादव। ये अपनी सेहत से 3 गुना ज़्यादा तेज़ गेंद फेंकते हैं। और ये बहुत ऊंचा खेल दिया और ये कैच का खतरा और ये कैच छूट गया और ये एक स्कोर निकालते हुए उन्होंने दूसरा रन भी अपना कंप्लीट किया। ये तीसरी गेंद करवाते हुए और ये बहुत ही खूबसूरत से उन्होंने छक्का लगा दिया। ये अपनी नेक्स्ट गेंद करवाते हुए अनवर अली और ये एक और उन्होंने खूबसूरती के साथ छक्का लगाया और ये काफी लंबा छक्का और ये गेंद एज लगा और ये बाउंड्री के पास चली गई। ये 2 रन साथ ही कम्प्लीट। अनवर जो हैं बहुत अच्छे बॉलर हैं महाराज इन्होंने और ये डबल हो सकती है ये नहीं, मगर उन्होंने रिस्क नहीं लिया। दूसरे ओवर की लास्ट गेंद अनवर करवाने लगे हैं और सामना करेंगे आकब मैर और ये उन्होंने खेली और अंपायर की जानब से वाइट का इशारा और ये आकब की तरफ से खूबसूरत लम्बा छक्का। ये 33 दो ओवर्स में 33 स्कोर हो चुका है। ये शराज बहुत अच्छा खेलते हुए 2 ओवरों में ही 33 रन बना लिए हैं इन्होंने। 50 रन करने हैं इन्होंने, 51 रन करने हैं फ्रंट क्लब को जीतने के लिए। 18 रन चाहिए और ये 4 रन के लिए खूबसूरती के साथ फोल्टास गेंद को खेल दिया। अब 13 रन बाकी रह गए हैं और एक और खूबसूरत लंबा छक्का शिराज की तरफ से। ये आज बहुत अच्छे खेल रहे हैं और ये मुबारकबाद के मुस्तक हैं और अपनी टीम को जीत के करीब ले जा रहे हैं। ये 7 रन अभी बाकी हैं और ये तीसरी कब्जे हुए अपनी गेंद करवाते हुए और ये यॉर्कर किया और ये गेंद मिस हो चुकी है और ये अपनी नेक्स्ट गेंद करवाते हैं और ये एक छक्के के लिए और खेल दिया और अनवर ने बहुत हवा में उछलने की कोशिश की। अपनी सेहत से 2 गुना ज़्यादा ये हवा में उछले मगर फिर भी कैच पकड़ने में नाकाम और नतीजा छक्का। स्कोर लेवल हो चुका है और ये पीछे की जानब खेल दिया है और ये 4 रन के साथ ही टीम का स्कोर पहुंच चुका है 51। यूनाइटेड क्लब को शिकस्त हो चुकी है फ्रंट क्लब और चैंपियन क्लब के हाथों और ये चैंपियन क्लब एंड फ्रंट क्लब जश्न मनाते हुए और ये अकाब जफर जो अपनी टीम की हार में बराबर के शरीक हैं और इन्होंने ओवर में 3 छक्कों के साथ 1 चौका ये अब हंसते हुए। सलमान अकबर अपनी टीम की तरफ से बहुत अच्छा खेल हुए मगर इन्हें फिर भी शिकस्त हो चुकी है और ये वसीम असलम के 2 बेटे दाऊद वसीम और एहसन वसीम और ये बदर आ रहा है अपनी जिम्मेदारियां निभाते हुए और ये मेरा कैमरा मैन अभी आ रहा है इसकी वजह से आज मैं बहुत जलील हुआ हूँ और ये चैंपियन
जश्न मनाते हुए जो मुनीम पट्टी हैं हमारे गांव के चेहरे मोरे हैं, इसको शॉर्टकट में कुछ और भी कहते हैं, मरवा भी रहने दो। ये टेकर देखो,